डॉक्टर राजुल गुज्जर मैम, चीफ गेस्ट एंड टुडेज स्पीकर मिस रुजान कंबाता, एचओडीज, फैकल्टीज एंड स्टूडेंट्स, आई मनीषा पटेल, असिस्टेंट प्रोफेसर ऑफ आईसी डिपार्टमेंट एंड मेंबर ऑफ आईसीसी एलई कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, हार्टली वेलकम वन एंड ऑल इन टुडेज एक्सपर्ट लेक्चर ऑन वुमेन सेफ्टी एट वर्क प्लेस. We all want to work in a pleasant and comfortable environment. Working in a positive and safe workplace will impact our well-being in a good way and give us a better outlook on our career. It will make getting up for work in a morning a joy rather than a burden. With a little bit of work and support from our principal, we can create this positive and safe space, and we faculties and students of LD College of Engineering are lucky in it, as we have kind and supportive principal ma'am, Dr. Rajul Gajjar. Now I would like to invite our role model, principal of LD College of Engineering, Dr. Rajul Gajjar, to say few valuable words to us. Please, thank you. Thank you, Jalak, so much. A very warm welcome to Ruzan. We have worked closely for many years now, and it is always a pleasure, always. It is sad that we cannot bring her physically to the campus. She is a live wire. She makes the whole auditorium come alive, and it's so wonderful to be in her presence. Thank you very much, Ruzan, for joining us and sparing your time today. And as the topic itself is very relevant, it's not about feeling insecure in the workplace. I think that the women, I really respect the new generation of the students, girl students, as well as my own colleagues, the faculty. They have really taken on the onus of responsibility of creating a very safe and secure environment. It's a joint effort. It's not about someone taking care and putting rules in place and putting all those very strict norms in place, and then everything is safe. That is only on the outside. That is only just an external input that can be brought onto a campus. The real safety, the real security comes from the strength that comes from within the women themselves, from our girls, from our faculty. And I'm really very happy to see that on this campus, the women are very confident, and that also breeds a lot of insight into our girl students also. I'm very happy to see girls who are who take on responsibilities. Sometimes, to be very frank, I am a little bit worried that beyond college hours, especially this is a large campus, and then I see girls who are still working, and I feel that, oh my God, should I leave or should I stay back? And you know, like these are the thoughts which keep coming to my mind. And then I feel that, oh, like I'm late too. And, you know, like in the parking where I used to park my car, it was completely dark. And there would be this security guy who would be following me. And I would think, I mean, what? Am I secure? It's all internal. It's so very internal. I just have to keep making these girls more and more strong. And the good part of it is that one of our NSS candidates, girl, she won the President's Award this year. It has been year upon year where these girls have done phenomenally. And they are the role models. For me, basically, I keep learning from my girl students, to be very, very honest. Sometimes I get scared, but looking at them, I get all my strength. And so this is what I come from. And it is always, at any point of time, always good to keep talking about it. And Ruzan is one person who brings it out so well, so very well. I respect her a lot for Ruzan. All the activities that you keep doing across the state, and it's, you know, like a one woman army that I see in her. And she's a role model that every girl, every female faculty on our campus should be following. So with that, thank you very much.
all the best to all the participants to take back as much of Ruzan as we can. Thank you. Thank you, ma'am. Now I would like to invite today's chief guest, Ms. Ruzan Kambata. She is a social disruptor and a true blue reformist working as an action agent for women's safety, security, and empowerment. She stands apart as a social entrepreneur in Gujarat, a believer in working at a grassroots level. She is a woman who always wants to innovate and experiment, unconstrained by convention. She works charged with passion and fire to achieve what no woman has dared to dream. She loves to take up challenges and do things which people call impossible. She has introduced a technology called Police Heart 1091, which has rescued thousands of women from rape, molestation, domestic violence, kidnapping. Smartphone or GPS are not needed, even no need to speak. Just call 1091 and police will find the location and rescue the victim. Her vision is to liberate India from crime against women and empower them. Her social initiatives are Defense or Dance. It's a first of its kind project in India for self-defense. Vajra O Force. Women, children are empowered through adult literacy, adolescence health, primary education, computer literacy, counseling, and livelihood generation through skill development. And Hallabol, first of its kind of project in India for mass awareness generation for women, safety, security, and empowerment. Now, I would like to invite Ms. Ruzan Kambata to give a few words of advice which will help us in future. Please, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Respected Principal, ma'am, Rajul, ma'am, thank you for your warm welcome. And I'm really privileged and honored to be here with you here all again. Dr. Komal Dave, Team WDC, and my friends at LDC. First and foremost, thanks a lot for inviting me, because nowadays, thanks to the pandemic, unfortunately, we are unable to meet personally. But I'm very happy with this live spirit of everybody, that though it's not personal, it has to be virtual. So this is very good, and I thank you all for that. When I was called by Dr. Komal Dev and she asked me to talk on something about women, I said, you pick up the topic, because I want to know and understand that what are the pain points in with students, what are the pain points with women, and I would like to talk something regarding that. So finally, we decided that we'll talk on women at safety, women safety at workplace. So I mean, that is a topic which is very close to my heart, which is very near to my heart. But the reason being that when I work in this field, I have seen that the major issue is that when women go out, because nowadays women go out and obviously they are supposed to go out, they are supposed to build up a career, but when they go out, there's a lack of confidence in them in terms of that, okay, well, what the environment would be, how safe would they be. And this is more because of the reason with the scenario that we are seeing nowadays. I mean, not nowadays, I mean, it will be since a long time we are seeing the scenario. Yes, we all together are trying to improve that, but there are certain things which we have to work on. For the next 45 minutes, we'll be together. So in that time, I would like to give you something very concrete in terms of that, something very, you can know, you can understand that how you are supposed to act, react, and behave. Because ultimately, at the end of the day, these are the important things that I would like you to take that back home, so that it can help you in your career, in your day-to-day life, and in everything that you do regularly. And other than that, I would request all those who have joined in here, other than that, what I'm going to tell today, this is nothing new or nothing which I have developed. This is something which has come through a research. This is something which has come through reading papers. This is something which has come through talking or listening to a lot of people who have gone through this or people who are working on this. So this is something I'll be giving point-wise with examples, so that you can understand it, you can digest it. The very important thing is that you have to start practicing it. Even if I tell 100 times, it doesn't matter. But if you practice it, that is what is important.
Secondly, I like you to it's said to pay it forward. So similarly, I like you to tell it to your friends, tell it to your people who you know, help them when they need. And this is also same. I'm sure some boys have also joined in. So just don't consider that as this topic is for women, safety at workplace, it's just for women to listen and hear. No, it is also for you to listen and hear, because I know that the research, the data says, and my personal experience says that 98% of the people, regardless of boy or girl, regardless of gender, 98% of the people do not like if something wrong is happening around, but many times they don't know how to react or what is the solution towards it. And so today, I'm also trying to tell you the solution so that the boys who are listening can also help the girls and tell them that how they have to react and behave. Having said that, I didn't tell you that I will be having a presentation. So is there any choice that can I, is there any way that I can show the presentation? Do you have that facility, ma'am? I think you can start sharing. Maybe, Komalven, you can give her the right to start sharing the presentation. Yeah, presentation is there. Yeah. Jennifer, madam, give the presentation's right to Kambhata, madam. Yeah. Yes, madam. She can share presentation. Okay. And I have one more request that, you know, the presentation has a slide and then I always speak on the slide. So you can manage it that way. To be very honest, till date, I never used to give a presentation by myself. My person used to be there. Unfortunately, today because of this, he's not there. So I don't know how to share. So what I'm supposed to do, can you help? Maybe you know what, Jhalak, if you have the presentation, maybe you can start doing the presentation. That is a good idea, but I have not given to her. So if you can give me a minute, I can post it. I can mail it to you in next 30 seconds. Okay, ma'am. That's good, Jhalak. Yeah. Just a minute. I'll mail. Just a minute. Jennifer, madam, can you help, ma'am? Just a minute, I'm mailing it. Hold a second. What's the ID? ZBB? ZBP? Yes, on that. ZBP. Yes, I'm doing that. Just a minute. Yeah, I'll send it. Just a minute. Let me again log in. Okay. Till she receives it, let me go ahead and talk about it. The whole presentation which I'll put up, this is with a strong focus on the things which one encounters, if not today, then tomorrow. Because I'm sure that all these girls who are studying here would obviously like to build up their careers. And I think they should do it. In terms of why I'm asking them to do it, because there are two things why careers are supposed to be built in nowadays. You know, previously there was a... Oh, so by the way, is it okay if I speak in Hindi? Because I think that would be easy for me to converse. Is it okay? Hindi or Gujarati? Hindi, ma'am. Okay, just a minute. Okay. Hindi, okay. Main Hindi mein bolungi. Where was I? just a minute. Yeah. Can you see me? Hello, can you see me? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, they also got my presentation. That's good. Okay, super. Now, okay, I have a question. If I have to tell you next, you will go to the next slide, right, ma'am? Jennifer, ma'am? Yes, ma'am. She can. Yes, ma'am. Yes, okay. Ma'am. Teacher. Okay, super. Can you put the F5 on? F5, up daba dijiye, so that we get the full screen.
इस पे वो फैसिलिटी प्रेस F5 F5 इज फॉर फुल स्क्रीन गिव मी फुल स्क्रीन नॉट माइ द प्रेजेंटेशन स्क्रीन F5 ओके इट्स ओके चलेगा ठीक है इट्स फाइन इट्स ओके डजंट मैटर ओके सो सी नॉर्मली हमें क्या होता है कि स्पेशली हमारी बहनों को कि सब सुपरमैन और सब सुपर हीरो विल कम एंड रेस्क्यू अस और हमारे यू नो आई कैन अंडरस्टैंड दैट इज हमारे में भी दिमाग में ये था क्योंकि हम जब छोटे थे हमने यही सब स्टोरियां पढ़ी है कौन सी स्टोरियां पढ़ी है तो भाई वो स्टोरी पढ़ी है कि वो एक तो हमने हमारा महाभारत पढ़ा है कि समबडी केम टू रेस्क्यू या हमने आई थिंक बहुत सारी छोटे बचपन में स्टोरियां है जो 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 प्रिंसेस को बचाने प्रिंस आता है यू नो ऑल दोस थिंग्स आर हैपनिंग सो वेरी नेचुरल है कि हमारे दिमाग में पिक्चरों में देखते हैं कि हीरोइन को बचाने हीरो आता है सुपरमैन बचाने आता है यू नो विद ऑल दोस थिंग्स इन माइंड हम उससे बड़े हुए हैं बट माई फ्रेंड्स सत्य ये नहीं है सत्य बिल्कुल ऐसा नहीं है कि जब आप तकलीफ में होते हो कोई हीरो आपको बचाना आएगा सुपरमैन बचाना आएगा नहीं इट इज ओनली यू आप ही खुद को बचा सकते हो हमेशा ये याद रखना डोंट डिपेंड ऑन एनीबडी आपको खुद को यू हैव टू बी सेल्फ इंडिपेंडेंट एंड इट इज ओनली यू हु कैन सेव योर सेल्फ नेक्स्ट स्लाइड सो Why ये मैं आपको क्यों बता रही हूं बचपन से सीखा है सेल्फ हेल्प इज द बेस्ट हेल्प अगर आप खुद को नहीं बचा पाओगे तो यू डोंट एक्सपेक्ट कोई और आपको बचाएगा क्योंकि यू नो थिंग्स हैव चेंज्ड दिस इज नॉट अ फिल्म दिस इज अ रियल लाइफ फिल्म हम सिर्फ देखते हैं हमारी खुशी के लिए एंटरटेनमेंट के लिए कई बार कहते हैं कि हाँ फिल्म हमारे हमारी हमारे सोसाइटी का आईना है वो बात सही है कि वो सोसाइटी का आईना है बट वो बिगर देन लाइफ का पिक्चर है So, आपको हमेशा उसको डिस्काउंट करना पड़ेगा कि फैक्ट्स को आपको आपके सामने रखना पड़ेगा सो दिस इज व्हाट आई वांट यू टू अंडरस्टैंड टुडे द फर्स्ट थिंग इन लाइफ कि नेवर थिंक दैट सम सुपरमैन इज गोइंग टू रेस्क्यू यू इट इज ओनली यू आर गोइंग टू सेव योरसेल्फ हेल्प योरसेल्फ एंड सेल्फ हेल्प इज द बेस्ट हेल्प जो हमने बचपन से सीखा है बट अमल नहीं किया है सो मे बी आज से हम उसको अमल करेंगे नेक्स्ट स्लाइड नेक्स्ट प्लीज द स्लाइड इज चेंजिंग मैडम एट माय एंड नॉट विजिबल एट सर ओके नाउ आई कैन सी हां आई स्पेशली कैप दिस फोटो This photo is to make you feel and understand. And this photo has a very deep meaning. Ye photo mein ek bahut deep meaning chupa hai. Just have a look at it. Isko constantly dekhi aap. Kahi baar hota kya? You know, ye example kya diya ki ek billi hai. Billi ko ek apna khud ka image dekh rahi hai usme. Shadow dekh rahi hai pani mein. Aur usko sochna hai ki main sher hu. Kyun aisa hai? क्योंकि अभी मैं इसके बाद जो सारा आपको बताऊंगी इसमें आपको 80-90% इट विल बी अ मेंटल ड्रिल आपको मेंटली साइकोलॉजिकली वॉरफेयर में बता रही हूँ और उसके पहले मैं आपको तैयार करना चाहती हूँ आई वॉन्ट मेक यू प्रिपेयर यू फॉर दैट कि ये आपको खुद की बिलीव करनी है मुझे भी पता है मैं बिल्ली हूं लेकिन मुझे अपने आप को शेर समझना है और ये बहुत जरूरी है क्योंकि जब हमको हमारे सेल्फ में कॉन्फिडेंस नहीं होगी हम लाइफ में कुछ नहीं कर पाएंगे ये पॉइंट पे भी सेफ्टी के पॉइंट पे बोलो पढ़ाई के पॉइंट पे बोलो अपने कैरियर के पॉइंट पे बोलो कुछ भी बोलो आप फर्स्ट यू हैव टू बिलीव इन योरसेल्फ और उस बिलीव या आई नो बोलना बहुत आसान है मैं जानती हूँ बट ये आपको बिलीव पैदा करनी पड़ेगी और पैदा तभी होगी जब आप सोचना चालू करोगे द वेरी थॉट्स विल हेल्प यू टू मूव फॉरवर्ड सो ये सबसे बहुत इंपॉर्टेंट इमेज है प्लीज डाइजेस्ट दिस इमेज
इसके बाद एक और इमेज बताऊंगी जो और भी इम्पोर्टेंट है. कैन वी हैव द नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. अगर आपने ये इमेज देखी है, इट हैज अ डीप मीनिंग अगेन. इसमें एक शार्क दिखाई है, उसकी फिन बार है. यू नो, एक नॉर्मली शार्क की फिन बार होती है, हमें पता चलता है पिक्चर में, देखते ना शार्क आती है अंदर, वो बहुत गहरी होती है. ठीक है, किसी को कई बार पता भी नहीं चलता है. ठीक है, लेकिन हाँ, कई बार शार्क बाहर से जो दिखती है, लोग देखकर ही करे शार्क आ रही है भाग जाएंगे. अगर आपको याद हो पिक्चरों में देखा था, याद है कि वो शार्क आती है, सिर्फ उसकी फिन देखते लोग भाग जाते हैं. आपको ये बताना जरूरी है. अंडरस्टैंड में वापस क्या बोलती हूँ, आपको बताना जरूरी है. जैसे कि शार्क का इमेज देखा है, जैसे कि पिक्चर में देखा है शार्क आती है, सब लोग डर जाते हैं, ऐसे जूम करके पेड़ पानी में नहीं दिखता है उसकी ये फिन, और लोग डर जाते हैं शार्क आई. सिमिलरली आपको प्रिटेंड करना, अगर आप ब्रेव नहीं हो, मुझे पता है हर आदमी इतना ब्रेव नहीं होता है और जरूरत भी नहीं है, लेकिन हमें प्रिटेंड करना है हम ब्रेव है. और ये हमारे लिए बहुत जरूरी है. आज हम जो भी कर रहे हैं, हम हमारे लिए कर रहे हैं. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. Next, please. I think एक miss हो गई है. नहीं, I think we are there, right? अब आपको ये बता दूं, कई बार हमें ऐसा होता है, या हमेशा हमें ऐसा होता है कि हमारे साथ कभी कुछ गलत हो ही नहीं सकता. हम तो बहुत अच्छे लोग हैं. किसने मना किया आप अच्छे नहीं हो? आप तो बेस्ट हो. लेकिन किसी के साथ भी हो सकता है. You don't be that wrong impression, जो मैं बच्चे का अच्छे के साथ अच्छा ही होता है. अच्छा होता है, मैं मना नहीं करूंगी, लेकिन आपको उसके लिए प्रिपेयर होना है. कई बार हमें खुद में सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है कि हम ये कर सकेंगे कि नहीं. कई बार हमें ये होता है कि हमारी लाइफ में ऐसा कभी कुछ हो ही नहीं सकता. हम लोग वी आर ऑलवेज, कई बार हमें दो चीज हमारे लाइफ में, एक तो हमारे पास शायद कई बार कॉन्फिडेंस खुद के लिए नहीं होता, और एक बार कई बार ओवर कॉन्फिडेंस होता है कि नहीं, मुझे कुछ हो ही नहीं सकता, हम कुछ सब कर सकते हैं, हम संपन्न है. सी, ये जरूरी नहीं है. वी हैव टू बी प्रिपेयर्ड ईच एंड एवरी मोमेंट ऑफ लाइफ. अगर आज आप बोलोगे कि नहीं मैं जो कर रही हूं सही कर रही हूं, तो ऐसा नहीं होने वाला. हम कई बार सोचेंगे कि अगर मैं करूंगी तो दुनिया क्या बोलेगी, सोसाइटी क्या बोलेगी, तो नहीं, ऐसा नहीं है. आप सोसाइटी को छोड़ दीजिए, दुनिया को छोड़ दीजिए. जो कहते हैं ना, सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, ये दिमाग से निकाल दीजिए. वी आर नॉट हियर फॉर देम. हम है तो दुनिया है, हम है तो सोसाइटी है, हम है तो फैमिली है. वी, हमारा एग्जिस्टेंस जरूरी है. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. और इसके लिए नाउ हमें दो चीज की बहुत जरूरत है. एक, हमें मेंटल मेमोरी. जस्ट लिल राइट रीड द फोर्थ नंबर. मेंटल मेमोरी एंड मसल मेमोरी हमारी डेवलप नहीं है. आज हम वो डेवलप करेंगे. और एक एग्जांपल दूसरे, बहुत अच्छा एग्जांपल है. एक बार एक लड़की को कोई लड़के परेशान कर रहे थे, तो परेशान किया और वो चले गए. फिर लड़की ने पुलिस को, बाद में पुलिस को बुलाया, तो पुलिस ने उसको एक बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा. पुलिस ने पूछा कि जब लड़के आपको परेशान कर रहे थे, आप चिल्लाए क्यों नहीं, बचाओ बचाओ चिल्लाए क्यों नहीं? तब लड़की ने भी बहुत अच्छा आंसर दिया कि सर मैं डर गई थी. वापस रिपीट करती हूँ. पुलिस ने लड़की को पूछा आप चिल्लाए क्यों नहीं, लड़की ने कहा सर मैं डर गई थी. क्योंकि हमारी मेंटल मेमोरी और मसल मेमोरी डेवलप ही नहीं हुई है. हम उस वक्त डर जाते हैं, हमें पता ही नहीं क्या करना है. इंपॉर्टेंट है.
कि हमें हमारी मेंटल मेमोरी और मसल मेमोरी को डेवलप करना पड़ेगा, क्योंकि हम डर जाएंगे, स्वाभाविक है, कोई भी परेशान करेगा, कोई कुछ बोलेगा तो हम डर जाएंगे। और इसीलिए आज मैं आपको कुछ साइकोलॉजिकल ड्रिल्स बताऊंगी कि अगर हमारे साथ कुछ होता है, अब इसको ड्रिल इसलिए कहते हैं क्योंकि आपको उसको प्रैक्टिस करनी है, जैसे हम एक्सरसाइज करके प्रैक्टिस करते हैं, इस तरह इसको प्रैक्टिस करनी है ताकि उस वक्त कुछ होता है तो हम उसको कैसे बिहेव करें, कैसे रिएक्ट करें, कैसे एक्ट करें, कैसे रिस्पॉन्ड करें, ये हमें आना चाहिए। एंड दिस इज द डेवलपमेंट ऑफ मेंटल मेमोरी एंड दिस इज कॉल्ड मसल मेमोरी। ठीक है, मैं वापस रिपीट करती हूँ, हम कुछ साइकोलॉजिकल एक्टिविटीज करेंगे, मैं कुछ आपको बताऊंगी, हम उसकी प्रैक्टिस करेंगे ताकि आपकी मेंटल मेमोरी और मसल मेमोरी डेवलप हो। एग्जाम्पल एक और देना चाहती हूँ कि जैसे कि अगर आग लगती है, आग लगती है इसके पहले हमें फायर ड्रिल कराया जाता है। आप कहीं भी अगर इंडिया में तो इतना नहीं है, लेकिन एब्रॉड जाओगे तो आपको फायर ड्रिल करेंगे। लेटर से आप कोई शिप पे जाओगे तो उसके पहले फायर ड्रिल होगा। कई बार मूवी थिएटर्स के बाहर वो फायर ड्रिल के बारे में लिखता है, कहकर ओके आग लगती है तो आपको यहाँ से यहाँ भागना, ये वो करना है। ठीक है, दीज आर ऑल ड्रिल्स, जरूरी नहीं ड्रिल एंड एवरीथिंग डॉट के ही करना होता है। ड्रिल का मतलब ये भी होता है कि कई बार वो लोग हमको दिखाते देखना होता है शिप पर, उस पर तो एक्चुअली वो लोग दौड़ाते हो कि ये आपकी एग्जिट है, यहाँ से दौड़िए, ये करिएगा, दिस इज ड्रिल। सो हम आज ये ड्रिल करेंगे ताकि हमारी मेंटल मेमोरी और मसल मेमोरी डेवलप हो। कैन आई हैव द नेक्स्ट स्लाइड? ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट है कि प्रैक्टिस करना जरूरी है, क्योंकि जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे आप उसको प्रिवेंट नहीं कर पाओगे। इसलिए यह वर्ड यूज किया, प्रैक्टिस इज लाइक प्रिवेंटिंग। अगर आपको कोई चीज स्टॉप करनी, कब से मैं बोलती हूँ कैसे हम रिस्पॉन्ड करेंगे, रिएक्ट करेंगे, एक्ट करेंगे, प्रिवेंट करेंगे, अगर आपको करना है तो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और आपको प्लेट इन योर माइंड, जो प्लेट इन योर माइंड का मतलब क्या है कि आपको अपने दिमाग में उसको खेलना है, ताकि क्या होगा कि जब एक्चुअल होगा, जैसे कि नहीं वापस रिपीट होती, तो अगर फायर लगी तो आपको जब एक्चुअल होगा तो आपको पता है क्या करना है। इस तरह यू हैव टू प्ले इट इन योर माइंड कि मुझे ये करना है, अगर मेरे को कोई छेड़ता है तो मुझे ये करना है, अगर कोई मुझे ये बोलता है तो ये करना है। मैं एग्जाम्पल दूंगी अभी, तो आपको उसकी प्रैक्टिस करनी है। सिर्फ ऐसा नहीं कि चलो आज सुन लिया, मैडम ने बोल दिया, हमारी अटेंडेंस हो गई, खत्म हो गया, बात खत्म। नहीं, आपके लिए, दिस इज फॉर यू, आप जो भी आप कर रहे हो खुद के लिए कर रहे हो, हमारे लिए कर रहे हो। आपको एक अटेंडेंस से कोई फर्क हमें नहीं पड़ने वाला है, लेकिन आपकी लाइफ को फर्क पड़ेगा अगर इसमें से आपने कुछ चीजें खुद भी अप्लाई की तो इट विल गोइंग टू मेक अ डिफरेंस इन योर लाइफ। अब मैं आपको बता रही हूँ कि हाउ टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ इन इन कंडीशंस इन सिचुएशंस। दो टाइप के कम्युनिकेशन होते हैं, एक वर्बल होता है, एक नॉन वर्बल होता है। सबसे पहले नॉन वर्बल का मतलब क्या होता है कि आप बोलोगे नहीं, लेकिन आपकी जो बॉडी लैंग्वेज है, आपकी आंखें है, आपके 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 जो हाथ है, आपके जो आपका जो स्टेचर है कि आप किस तरह खड़े हुए हो, वो इम्पोर्टेंट है, उसको बॉडी लैंग्वेज कहते हैं। आपकी आवाज है उसको बॉडी लैंग्वेज कहते हैं। आवाज तो वर्बल में आएगी, अभी तो नॉन वर्बल है, तो ये नॉन वर्बल में आपकी आंखें, आपकी शक्ल, आप किस तरह खड़े रहते हो, आपके हाथ कहाँ है, दीज आर ऑल नॉन वर्बल बॉडी लैंग्वेज। अब मान लो कि आप कहीं जा रहे हो, या मान लो कि आप कहीं कुछ किसी से बात कर रहे हो, या मान लो कि आपको कुछ कुछ नॉन वर्बली बताना है, तो आप क्या करेंगे? एग्जाम्पल इसलिए लेना जरूरी है ताकि आपको पता चले कि आपको अब हमेशा हमेशा पहले जमाने में अलग था कि भाई हम लोग अपनी धुन में चलते थे, अपनी धुन में रहते थे, जो चाहे करते थे, लेकिन नाउ नो नाउ टाइम्स हैव चेंज। आपको भी बहुत जरूरी हो गया कि अगर आप क्लास में हो, कॉलेज में हो, यू नो नॉर्मली हमारे लड़कियों को खास हमारी बहनों को खास आदत है, पता है क्या, कि मोबाइल है हाथ में, वो पर्स है या बुक्स है जो भी है, और अपने धुन में चलने का, यू नो ऑल दोस थिंग्स आप करते रहते हो। अब वो जमाना नहीं है। अगर आप चलते हो तो आप मोबाइल को रख दो जेब में, या उसमें जरूरी नहीं है कि आपको, इतने भी आप लाइफ में बिजी नहीं हो, बात करनी तो घर पे कर लो, बैठ के कर लो, कहीं भी कर लो। आपको अब जब, क्योंकि व्हाई आई एम टेलिंग दैट मोबाइल से चलने से क्या फर्क पड़ता है वो भी मैं बताती हूँ, क्योंकि जब आप कॉन्फिडेंटली चलोगे तो, और लोगों की आंखों से आंखों मिला के, यू नो इट इज नाउ बिकम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप किस तरह अपने आप को प्रेजेंट करते हो। वो मुझसे ज्यादा आपको पता है कि प्रेजेंटेशन इज नाउ मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, आपका किस तरह का चलना है। अब यू नो अल्टीमेटली इफ यू डोंट वॉक विद कॉन्फिडेंस, मान लो आप ऐसे नीचे सर झुका के, झोला लगा के, ऐसे ऐसे करके चल रहे हो, तो इट इज नॉट शोइंग कॉन्फिडेंस। आज आप एक काम करना, आफ्टर दिस अगर आपको कहीं बाहर जाना हो रहा है आज, तो आप कहीं भी जाओ तो
हेड हेल्ड हाई, सर ऊंचे, कॉन्फिडेंटली, लोगों की आंखों से आंखें मिला के, और आंखें से आंखें मिलने का मतलब मैं ऐसा नहीं मीन कर रही हूँ कि आप घुस जाइए, ऐसा मीन नहीं कर रही हूँ मैं। आंखों से आंखों मिला के नहीं, आपके आंख में कॉन्फिडेंस होना चाहिए। अगर कोई आपसे आंख से आंख मिला कर तो आपकी आंख झुकनी नहीं चाहिए, बट यू हैव टू सी थ्रू हिज आईज। दिस इज व्हाट आई मीन बाय दैट। आई टू आई का मतलब है कि यू हैव टू सी थ्रू हिज आईज। सो दिस विल गेट यू ऑल्सो कॉन्फिडेंस, और सामने वाले या वाली की आंख झुकेगी। झुकाने का मतलब ये नहीं हम दिखाना चाहते कि हम बहुत पावरफुल, हम बहुत ब्रेव है, हम सर्व संपन्न है। मैं ऐसा नहीं दिखाना चाहती, मैं सिर्फ ये दिखाना चाहती हूँ, कॉन्फिडेंस दिखाना चाहती हूँ। और ये कॉन्फिडेंस व्हेन यू लुक थ्रू अ पर्सन्स आई वो दिखता है, और सामने वाला जान जाएगा कि नहीं, दिस लेडी हैज दैट क्या कहते हैं, सॉफ्ट। हमेशा सॉफ्ट पावर कहते हैं। सॉफ्ट पावर के ऑब्वियसली दूसरे ज्यादा मीनिंग है, लेकिन इन शॉर्ट में इसको सॉफ्ट पावर कहते हैं कि सामने वाला आपको रिस्पेक्ट करेगा आफ्टर सीइंग योर डेमो, आफ्टर सीइंग योर पोस्चर। सो आपको सबसे पहले ये जरूरी है कि आप ये आज से फ्रॉम टूडे स्टार्ट प्रैक्टिसिंग, कि जब भी आप चलते हो सर ऊंचा, मोबाइल को बाजू में रख दो, लोगों से आंखें मिला के चलो, स्ट्रेट चलो। अब आप देखना, जस्ट एक या दो बार करने से यू विल फाइंड अ चेंज इन द फेशियल एक्सप्रेशन ऑफ पीपल। इसलिए मैं योर वर्ड यूज करती हूँ, चेंज इन द फेशियल एक्सप्रेशन ऑफ पीपल, क्योंकि मैं जानती हूँ आप जब खुद करोगे आपका दिल बोलेगा कि हाँ, लोग आपको दूसरी नजर से देख रहे हैं, आपको रिस्पेक्टफुल नजर से देख रहे हैं, क्योंकि नाउ दे फाइंड अ वुमेन, अ गर्ल, अ लेडी वॉकिंग विद कॉन्फिडेंस, एंड दे नो कि ये वी कैन नॉट मेस विद दिस गर्ल। क्योंकि कई बार मान लो ऐसे ऐसे करके चलते हो तो किसी को भी मौका मिलता है ऐसा कुछ टच करने का, कोई कमेंट करने का। ट्राई करो, लोग कब कमेंट करेंगे, जब आप ऐसे हाथ नीचे सर रख के चलोगे, आप आड़ा उड़ा देख के चलोगे, आपका ध्यान कहीं और होगा, आप लोगों से नजर मिला के नहीं चलोगे, तो लोगों को चांस मिलेगा आपके लिए कमेंट करने का या आपको कुछ टच करने का। लेकिन जब आप बिल्कुल उल्टा कर रहे हो, आप उनसे नजर से नजर मिला रहे हो, आप कॉन्फिडेंटली चल रहे हो, ट्रस्ट मी आज आप ट्राई कर लेना, पीपल विल लुक एट यू इन अ डिफरेंट वे, रिस्पेक्टफुल वे, एंड दे विल नॉट ट्राई, कोशिश नहीं करेंगे कोई कमेंट करने की, और नई कोशिश करेंगे आपको टच करने। ये आपका सबसे पहले नॉन वर्बल का लेसन है, सबसे पहला लेसन, फर्स्ट लेसन ऑफ योर लाइफ, टेक दिस गर्ल्स, इट्स गोइंग टू हेल्प यू। अब सेकंड पॉइंट, और आपने नोट भी किया होगा, अगर आपने कुछ लोगों के साथ नोट किया होगा तो आपके स्पेशली प्रोफेसर्स के साथ नोट किया होगा, तो आई एम श्योर सी देम वॉकिंग विद कॉन्फिडेंस एंड थिंग्स लाइक दैट, यू विल अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू से। अब सेकंड पॉइंट, अब हम थोड़े वर्बल कम्युनिकेशन पे आ जाएंगे। आज की तारीख में कम्युनिकेशन के लेक्चर्स होते हैं, सब्जेक्ट्स होते हैं, हाउ टू कम्युनिकेट, सामने वाले से कैसे बात करनी, ये सब सिखाया गया, अच्छा है, बहुत अच्छा है, बहुत जरूरी है। लेकिन एक और चीज आपको बता दू, जो हमारी सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए जरूरी है, एज अ मैन, एज अ लेडी, जब हम बात करते हैं हमारी बात में वजन होना चाहिए, और आवर वॉइस शुड हैव वेट। वेट इन द मतलब ऐसा नहीं बोलती हूँ कि भाई ऐसा मीन आपका जो भी आवाज की स्टाइल हो, मैं ऐसा नहीं बोलती, किसी का पतला आवाज होगा, किसी का जाड़ा आवाज होगा, मैं उसमें नहीं पढ़ती हूँ, ठीक है। लेकिन वजन का मतलब क्या, मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगी कि मान लो कि आप कहीं जा रहे हो और कोई आपको रास्ते में रोक रहा है, या आपको लगता है कि कोई आपसे कुछ तिरछी नजर से देख रहा है, या यू नो यू फाइंड के यू विल हैव टू टेल दिस पर्सन और सेंड अ मैसेज दिस पर्सन, तो हाउ डू यू सेंड अ मैसेज टू अ पर्सन? सिंपल वाली बात है, यानी वन टू वन मैसेज, फ्रॉम योर बॉडी लैंग्वेज कैसे मैसेज देना है, सिंपल एज दैट। यू हैव टू लुक इन टू हिज आईज, उसकी आंखों से आंखें मिलाओ, अपने लिए तो हाथ है, हाथ जैसे बॉडी पे ऐसे रख सकते हो, एग्रेसिव, सी दिस इज एग्रेशन मोड। हमेशा व्हेन यू वांट टू शो एग्रेशन, आपका बॉडी पे ऐसा हाथ होना चाहिए, साइड में वेस्ट पे हाथ होना चाहिए, आपका हमेशा फुट, कोई भी एक फुट आगे होना चाहिए। सो दिस विल शो फ्रंट फुट, फ्रंट फुटेड आप दिखाओगे तो इट शोज योर एग्रेशन। तो दिस इज वन पॉइंट इन योर वर्बल कम्युनिकेशन, अभी मैंने एक नॉन वर्बल बता दी। अब आवाज की बात करी, आंखों से आंखें मिला के, नेक्स्ट पॉइंट, अब आप उसको आवाज में क्या बोलोगे, यू कैन स्टॉप स्पीकिंग, जैसे कि क्या बात है, क्या हुआ है, क्या चाहिए, क्यों ऐसा कर रहे हो, क्या प्रॉब्लम है, आपने देखा, डिड यू रियलाइज कि मैंने मेरी आवाज का टोन बदल दिया था, एक ऑथोरिटी आवाज आ गई थी मेरे में। ऑथोरिटी आवाज का मतलब मैं चिल्ला नहीं रही थी, आपने देखा, इट वॉज अ थोड़ी आवाज मेरी बड़ी थी थोड़ा, लेकिन वो वॉल्यूम बढ़ाना जरूरी है,
लेकिन यू कैन फाइंड मेरा वर्बल कम्युनिकेशन में एक अथॉरिटी आ गई आवाज में, मैं एक स्ट्रेंथ आ गई मेरी आवाज में, आवाज ऐसे अंदर से निकल रही थी। अगर मान लो अगर इसके बंदे में से को क्या चाहिए, क्या है, क्या करना है, यू नो इट्स नॉट मेकिंग इम्पैक्ट। अगर आपके आपके वॉइस में इम्पैक्ट चाहिए तो ऑथोरिटी आवाज चाहिए। एग्जाम्पल एक और देना चाहती कि मान लो कि आप किसी से बातें कर रहे हो, सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी बात का मोल होना चाहिए, वजन होना चाहिए। मान लो आप किसी से झगड़ मीन्स कुछ बोल रहे हो, मैंने तेरे को बोला था ना तूने क्यों नहीं कहना, ये किया ना मैंने तेरे को, ये डाला था ना तेरे को, ऐसा किया ना पुटा, वैसा किया ना, क्या हुआ ना मेरे को, फर्क नहीं पड़ा तेरे को क्या, डज इट मेक सेंस? सामने वाला अगर सुनेगा तो भी ऐसे करके बैठेगा, जाने दे भाई फालतू बात चल रही है। उसके बदले अगर आप सिर्फ आई मीन इतना लंबा करने से अच्छा, मैंने ये कहा ना ये नहीं होगा, यू कैन सी द चेंज। सिर्फ एक वर्ड या दो वर्ड बोले लेकिन इट मेक्स एन इम्पैक्ट, वजन पड़ता है। माय फ्रेंड्स माय सिस्टर्स, अब वो जमाने गए कि आप इतना लंबा बोलोगे आप सोचोगे सामने वाले ने सुन लिया, नहीं सुनता है। आपको सिर्फ दो वर्ड बोलने हैं लेकिन वो वजन के साथ बोलने हैं। एंड ट्रस्ट मी, ये अगर आप करोगे तो सामने वाला विल अंडरस्टैंड कि नो दिस इज अ सीरियस लेडी। सी दिस आर ऑल साइकोलॉजिकल गेम्स, अभी मैं साइकोलॉजिकल वॉरफेयर बता रही हूँ आपको। हम हमेशा ये समझते हैं कि सेल्फ डिफेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं, सेल्फ डिफेंस तो सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस है, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस तो ये मेंटल ड्रिल है, साइकोलॉजिकल ड्रिल है कि हम सामने वाले को कैसे साइकोलॉजिकली ओवर पावर करें। और ये स्टेप्स है, ये आपका जैसे कि मैंने अभी वो शार्क फिन का एग्जाम्पल दिया, राइट, वो क्या था, हमारे दिमाग में डाला गया कि शार्क बहुत डेंजरस है और फिन है उसकी, यानी शार्क आ रही है भाई भागना है। इसी तरह हमें ये लोगों के दिमाग में डालना है कि ये आप एक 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 स्ट्रॉन्ग पावरफुल लेडी हो एंड यू कैन नॉट बी टेकन फॉर अ राइड, यू कैन नॉट बी टेकन एज वो हैंकी पैंकी, तुम्हारे साथ कोई हैंकी पैंकी नहीं कर सकता है। ये मैसेज आपको भेजना है एंड दिस इज योर कम्युनिकेशन, दिस इज योर वर्बल एंड नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, दिस इज योर इमेज। हाँ आप अब अभी तो आजकल तो वो इमेज के बहुत सारे कंसल्टेंट्स आ गए हैं, बहुत सारी क्लासेस चलती है इमेज की, या कैसे प्रेजेंट करो खुद को। मैं तो कहती हूँ कि हमें प्रेजेंट करना आता है, हम लेडीज को खुद को प्रेजेंट करना तो आता ही है, अब हमें जरूरी है कि हम हमारे प्रेजेंटेशन में वजन कैसे डालें, हम ऐसा कैसे डालें कि सामने वाला वो रिस्पेक्ट की नजर से देखे, चमक छल्लो वाली नजर से हमें नहीं देखे। दिस इज इम्पोर्टेंट, और आज हमें हमें ये करना है, हमें वो चमक छल्लो नहीं बनना है। सी आई एम प्राउड, आई एम प्राउड ऑफ माई फेमिनिटी, आई विल लाइक टू फ्लॉन्ट माई फेमिनिटी, लेकिन नॉट दैट चमक छल्लो वाली, ठीक है। सो दिस इज व्हाट इट वाज। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अब मैं आपसे बात करूंगी एग्जांपल्स के साथ कि हम मान लो कि हम कुछ बोल रहे हैं, राइट। अब मान लो अभी मैं कॉलेज में बोल रही हूँ, कोई मीटिंग में बोल रही हूँ, ऑफिस में हूँ तो अपने प्रेजेंटेशन में बोल रही हूँ, या हम लोग बोर्ड मीटिंग्स में बोल रहे हैं, कहीं भी कुछ हम बोल रहे हैं, लेट्स से हम लोग बात कर रहे हैं। कई बार आपने नोट किया होगा, कई बार राइट, पीछे से कोई लड़के की आवाज आएगी, मैं लड़का खास वर्ड यूज करूंगी, कोई भाई की आवाज आएगी, अरे ये तो सुना हुआ, अरे ये तो कितनी बार बोल रही है, अरे इसमें तो क्या बड़ी बात है, या आपको इंटरप्ट करेंगे। नहीं नहीं ऐसा नहीं, ऐसा होता है, यू नो ये प्रैक्टिकल चीज है। अगर आपने इसको महसूस नहीं की होगी तो आप महसूस करना, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमें बैक ऑफ द माइंड में ये हम नोट करना बंद कर दिया है कि अच्छा चलो ये होता है ऐसा करते हैं। और कई बार हम क्या करते हो कि किसी ने बोला बोलती रहती है ये तो हम चुप बैठ जाएंगे तब तक, राइट। आज के बाद आपको अगर कोई भी, अगर आप लेट अस एग्जांपल दे रहे हो, अगर आप बात कर रहे हो और कोई कुछ आपसे रुकवाता है, बीच में पड़ता है, तो अब आपको मैं दो तीन चीजें बता दूंगी आपको क्या करना है। सबसे पहले कोई अगर आपको रोकता है तो आपको पहले उसको, अगर आपको नाम पता है, लेट्स एग्जांपल एक्स वाई जेड, नहीं अपने कोई नाम ले लेते हैं, एग्जांपल क्या नाम ले लेते, मनोज, एग्जांपल मनोज लेते हैं। आप बात कर रहे हो और कोई मनोज ने आपको बीच में टोका, रोका, कमेंट मारी, कुछ भी किया, तो आपको इग्नोर नहीं करना है। मैं वर्ड यूज करती हूँ डोंट इग्नोर, ठीक है,
क्योंकि आज तक हमें हमारे घर में सबने यही सिखाया है, इग्नोर करो इग्नोर करो इग्नोर करो, और इग्नोर करके हमारी ऐसी हालत हुई है. यू विल हैव टू स्टैंड अप फॉर योर सेल्फ. आपको खुद के लिए खड़ा रहना है, और आप ही खुद के लिए खड़ा रह सकते हो. मैंने बोला ना सुपरमैन नहीं आने वाला है. सो आपको खुद के लिए खड़े रहने के लिए इग्नोर नहीं करना है, ठीक है? जीरो टॉलरेंस रखो. अगर किसी ने कोई कमेंट मारी है, अगर आप कुछ प्रेजेंटेशन दे रहे हो, बात कर रहे हो, दो लोग तीन लोग बात कर रहे हैं, बीच में कोई आ जाता है, तो आपको ऐसे घूमना है, उसके सामने देखना है, मनोज ना में तो उसकी आंखों से आंखें मिलाने के ना, मनोज लेट मी कंप्लीट. समझे आप? पहला एग्जांपल दे दी, मनोज लेट मी कंप्लीट. हाँ सॉरी, मेरा हाथ नहीं दिखा है. मनोज लेट मी कंप्लीट. आपका हाथ देखा, आपकी बॉडी लैंग्वेज देखी, आपकी आवाज देखी. ये पहला एग्जाम्पल है. दूसरा एग्जाम्पल, मान लो आप उसका नाम नहीं जानते हो, सकता है मीटिंग है, बहुत सारे लोग बैठे हैं, आप नहीं जानते हो. अगर किसी ने ऐसे आवाज दी, पीछे से है, आगे से है, साइड में से, कहीं से भी है, वापस लुक टू हिम इन हिज आइज एंड से यस, क्या नाम है आपका? ऐसे करके पूछता है, यस क्या नाम है आपका? जैसे आपको उसका नाम पता चलता है, देन यू अगेन से एक्स वाई जेड लेट मी कंप्लीट. पहला पॉइंट. दूसरा पॉइंट, मान लो नाम भी जानते, आपने लेट बी कंप्लीट बोलना नहीं है. अगर मैं आपको दूसरे चॉइसेस दे रही, अगर आप इंटरप्ट होते हो तो आपको कुछ और बोलना है, अगर आपको वो करना है तो आप ये भी बोल सकते हो. क्योंकि कई बार हम जैसे की प्रेजेंटेशन देते होते, नहीं नहीं बस दो ही मिनट यार, नहीं नहीं ठीक है अभी खत्म हो जाएगा. नहीं, हमें ये नहीं बोलना है. क्यों खत्म होगा भाई? हम यहाँ बोलने के लिए आए ना, हम भी टाइम पास करने नहीं आए ना. तो आप ये बोलो कि भाई अभी मेरे को 5 मिनट और लगेगी, शांति रख. सॉरी, अगर हिंदी हो तो हिंदी में, इंग्लिश हो तो इंग्लिश में. थोड़ा दिखा आपने, मेरे लैंग्वेज में थोड़ी स्लैंग आई थी. हैव यू नोटिस दिस? मैं आपको रफ बनना नहीं सिखा रही हूं, या इनडिसिप्लिन बनना नहीं सिखा रही, लेकिन सामने वालों को एक मैसेज देना, जब उसको मैसेज मिल जाएगा ना, बाकी 10 लोग चुप बैठ जाएंगे. जब आप एक आदमी को बोल दोगे कि भाई शांति रखना, 5 मिनट और लगेगी, तो 10 लोगों को पता चल गया मैसेज क्या आ रहा है. दे विल गेट टू नो कि नहीं बॉस, या फंसने के धंधे चुप बैठो, वरना हमारी भी बेइज्जती हो जाएगी. आज तक क्या होता था कि कोई पीछे से बोलता था, हमारी बहनें चुप बैठ जाती थी. लेकिन नहीं, हम क्यों चुप बैठेंगे भाई? हमें बोलने का चांस है तो हम बोलेंगे ना. हम कोई 2 घंटा तो बैठे नहीं है बोले, और हम दूसरे का सुनते तो बैठते ही है ना भाई. तो हम बोलेंगे तो तुम्हें तो सुनना है, और शांति से सुनना है, बीच बीच में टप टप नहीं करना है. सो यू विल हैव टू हैव दिस एटीट्यूड. चेंज योर एटीट्यूड, माइंडसेट चेंज करो. आज तक हम सुनते थे लोगों की, क्यों सुने? हाँ गलत है तो सुनेंगे, लेकिन अगर हमें चांस मिला हमारे प्रेजेंटेशन का, हमें बोलने का, तो हमें आप चांस दो. हमारी आवाज दबाओ मत. हम किसी की आवाज दबाते नहीं ना, तो आप क्यों हमारी आवाज दबाएंगे? हमको बोलने दो, तुम्हारा तो मौका मिले, तुम बोल लेना भाई. सो ये सेकंड एग्जाम्पल दिया मैंने. तीसरा एग्जाम्पल, अगर आप बोल रहे हो कोई आपको रोक रहा है बोलने के लिए, तो आप क्या करोगे? सी, आज तक हुआ ये है कि हम हमेशा बैक, हमेशा हमारे क्या कहते हैं उसको, बैक फुट में खेलते हैं. हमें बैक फुट में नहीं खेलना, हमें फ्रंट फुट में खेलना है. हम हमेशा एग्रेशन दिखाना पड़ेगा. आज तक हम हमेशा डर दिखाते हैं. हम क्यों डरे भाई? हम बोल रहे हैं तो हम क्यों डरे? हमें नहीं इंटरप्ट, अगर कोई इंटरप्ट कर रहा है तो आपको उसको सामने जवाब देना है, इग्नोर नहीं करना है, ठीक है? ये आपका पहला स्टैंड इसलिए बता रही हूं क्योंकि दिस विल हेल्प टू मेक योर इमेज. अगर आप कहीं जॉब कर रहे हो, कॉलेज में, स्कूल में, तो आपकी इमेज आ रही है कि नहीं यार, दिस इज अ स्ट्रॉन्ग लेडी, स्ट्रॉन्ग गर्ल, स्ट्रॉन्ग फीमेल, कॉन्फिडेंट फीमेल. मैं आपको ये सिखाने की आज कोशिश कर रही हूँ, और यही साइकोलॉजिकल. अभी कुछ हाथ पैर आया ही नहीं, अभी सेल्फ डिफेंस आया ही नहीं है, वो तो लास्ट में आएगा, अभी देर है उसकी, ठीक है? नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. अब मान लो सबसे पहला कोई भी हैरेसमेंट शब्दों से चालू होगा. ऐसा मत समझना कि कोई आपको कूद पड़ेगा, कोई आपको तुरंत टच कर लेगा. नहीं, पहले शब्द ही होंगे. इट आर द वर्ड्स जो हैरेसमेंट चालू करता है. आपको अगर वर्ड्स हैरेसमेंट चालू करता है तो आपको सेफ्टी वर्ड से ही मिलेगी, आपके इमेज से ही मिलेगी, आपके कम्युनिकेशन से ही मिलेगी. उसी से आपको सेफ्टी मिलने वाली है. आपको जरूरी नहीं अभी सेल्फ डिफेंस कराटे कुंफू चालू कर दो. नहीं, कोई जरूरी नहीं अभी, उसकी तो देर है अभी, ठीक है? क्योंकि 90% केसेस इसी से हैंडल हो जाएंगे जो मैं आपको सिखा रही हूँ.
आपकी सेफ्टी उसी से हैंडल हो जाएगी। जैसे आप कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंटली चलोगे, लोग आपकी कॉन्फिडेंस देखेंगे, आपकी सेफ्टी वहीं से चालू हो जाएगी। ओके, अब मान लो कि कई बार ऐसा होता है, मैं ये 3-4 एग्जांपल दूंगी आपको। कई बार ऐसा होता है कि कोई आपको नहीं, लेट्स से 2 दोस्त बात करेंगे और ऐसे ये सब डायलॉग मारते रहेंगे, जोक आड़ू वाला, डोबल मीटिंग वाला या जो भी, तो आप क्या करोगे? हम आज तक क्या करते थे, 2 लोग अपने को सुनाने के लिए ना, इसको हम लोग कई बार थर्ड पार्टी कहते हैं, 2 लोग बात करते हैं लेकिन सुनाते हमें हैं, तो क्या करेंगे आप? ऐसे नॉर्मली ये इंटरेक्टिव होता तो मजा आती, लेकिन ठीक है, एनीवेज मेरे को ही बोलना है। क्या हुआ? हेलो, ओके, इंटरेक्टिव होता तो मजा आता, एनीवेज मुझे ही बोलना है। तो 2 लोग बात कर रहे हैं, क्या करेंगे? ये पॉज क्यों हो रहा है? 1 मिनट, नहीं मेरा पॉज नहीं हुआ, किसी और का हुआ। ओके, या सबसे पहले कोई बाजू में से रिमार्क कर रहा है, डबल मीनिंग की बढ़ रहा है, आपकी स्पीच को इंटरप्ट कर रहा है, तो आपको इग्नोर वापस नहीं करना है। आपको उसको, भले 2 लोग बात कर रहे हैं, भले मैं वापस रिपीट करती हूँ, भले 2 लोग बात कर रहे हैं, आप खाली बाजू में खड़े हुए हैं, और आप जानते हो उन लोगों को या नहीं जानते, एनीवेज जो भी हो, आपको सिर्फ घूम के घूर के देखना है उनको, सिर्फ घूर के देखना है, कुछ मत बोलना, चुप बैठना, क्योंकि वो आपसे बात नहीं कर रहे ना, तो आप बीच में बोल तो पाओगे नहीं, वरना वो तुरंत बोलेंगे हम आपको थोड़ी बोल रहे हैं मैम। वापस मैं रिपीट करती हूँ, सुनो, 2 लोग बात कर रहे हैं, हमें पता है, मुझे सुनाने के लिए बात कर रहे हैं, डबल मीनिंग की बात कर रहे हैं, कोई आलू चालू जोक मार रहा है, लेडीज जेंट्स वाला जो भी, फालतू वाला जो भी कर रहे हैं, राइट? आप बाजू में खड़े हो और आपके पास चांस भी नहीं है कहीं जाने का, और जाओ भी मत, आप वहीं खड़े रहो, घूमो, उनको घूर के देखो, ऐसे करके घूर के देखो, कुछ मत बोलना, क्योंकि बोलोगे तो वो पक्का बोलेंगे कि मैडम हम तो बात कर रहे हैं, आपके बीच में टपक पड़े। सिर्फ चुप बैठना है, सिर्फ नॉन वर्बल, और उनको सेंड द मैसेज टू देम कि ये गलत कर रहे हैं, सेंड द मैसेज टू देम। 95% 5% भूल जाती, 5% लोग होते हैं जरा ढिट, लेकिन 95% लोग चुप बैठ जाएंगे, चले जाएंगे, आड़ा उला देखेंगे, कुछ कर लेंगे, ठीक है? सो दिस इज द फर्स्ट थिंग दैट यू हैव टू डू। ये मैं आपसे क्यों करवा रही हूँ? ये इसलिए करवा रही हूँ ताकि आपका जो एक स्ट्रॉन्ग इमेज बनाने के लिए मैं करवा रही हूँ, क्योंकि आज की तारीख में इमेज सब कुछ, भले अंदर से डर लगता है, मैं बता दूं आपको, सबको डर लगता है, मुझे भी डर लगता है, लेकिन हमें दिखाना है कि नहीं हम डर नहीं डर रहे, और वो हमें बताना जरूरी है। पहला पॉइंट, मान लो अब आप कहीं जॉब कर रहे हो, क्या कॉलेज में भी होता है कई बार, राइट? ये तो डायरेक्ट मैंने लिखा है, अभी होटल रूम इतने डायरेक्ट में नहीं बुलाते, लेकिन धीरे धीरे करके बुलाते, लेकिन अभी मैंने शॉर्ट करने के लिए डायरेक्ट लिख दिया कि मान लो के समवन इनवाइट्स यू टू द होटल रूम फॉर अ मीटिंग, राइट? होटल रूम या कहीं भी, एग्जांपल है ये सिंपल, आप क्या करोगे? डर जाओगे, नहीं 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 नहीं, मैं क्या करूं मम्मी? आपको उसी वक्त मेंटली तैयार रहो, इसीलिए ये मेंटल ड्रिल है, उसी वक्त नहीं सर, अगेन देखो मुझे, नहीं सर, या नहीं मिस्टर, या नहीं जो भी नाम है, राइट? नहीं, हम होटल, हम कोई, अगर आपको मिलना है किसी को तो पब्लिक प्लेस में मिलो, कॉफी बार में मिलो, रूम में क्यों मिलना है भाई? यानी आपको ये तो मन में बोलना है, उसको बोलना है, नहीं सर, वी विल मीट इन अ पब्लिक प्लेस, ठीक है? तो दिस इज हाउ यू हैव टू रिएक्ट। उस वक्त डर नहीं जाने का, घर जाके चिंता नहीं करने का, डिप्रेशन में नहीं आने का, मैं उसको कैसे बोलूं नहीं सोचने का, नहीं, हमें इतना सब नहीं दिमाग लगाना है, हमें इतना सोचना ही नहीं है, हमें बोलना है। आप समझो, जो आपका पहला रिएक्शन आएगा ना, वो इम्पोर्टेंट है। हम घर गए, डर गए, 4 लोगों को पूछा, नहीं, क्यों पूछने का है भाई, क्यों करने का है? हमें पता है हम कौन है, हमें पता है हमें क्या करना है। अगर आपने उसी वक्त बोल दिया तो आपकी रिस्पेक्ट भी बढ़ेगी, कि दे विल क्लियरली नो ये लड़की डरी नहीं, फटाक से बोल दिया, नहीं सर, अगर मिलना ही है तो वी विल मीट इन अ कॉफी बार, और जहां भी, जब ए पब्लिक प्लेस, यू नो, यू कैन यूज द वर्ड पब्लिक प्लेस, ठीक है? सो ये सेकंड पॉइंट था आपको, कि आपको
होटल रूम में बुलाने के वक्त आपको सीधा यही जवाब देना है उसी वक्त, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, कई बार यू नो, कई बार कई भी कई एनवायरमेंट में, ऑफिस एनवायरमेंट भी होता है, वर्क प्लेस में भी होता है, कई बार होता है, कई जगह होता है, अपना कलीग मेल कलीग होता है ऐसे ही मस्ती, कई बार यू नो डार्लिंग भी बोलते ऐसे ही, डार्लिंग सिठाट ऐसे मस्ती में बोलते होंगे, ऐसे बताने के लिए कि भाई हम मस्ती में बोल रहे हैं, हमारे हम कोई मीनिंग नहीं कर रहे हैं, यू नो। कई बार अगर किसी ने आपको ऐसे बोल दिया, जानू कुछ भी कुछ भी, आप लोगों को मुझसे ज्यादा वर्ड जाते होंगे तो बोल दिया होगा, तो क्या करोगे, डर जाओगे, हाय मुझे ऐसा बोला, अच्छा लगता होता अलग बात है, तो मुझे इसमें कुछ नहीं बोलना है, लेकिन अगर अगर आपको नहीं अच्छा लगता है तो आप बोलोगे जो भी उसका नाम होगा, अगेन अगर लेट अस से अगेन वही, मेरे को तो अभी एक ही नाम याद आता है, मनोज कोई बेचारा मनोज होगा तो सोचेगा क्या हो रहा है भाई, एनीवेज तो अगर अगर वो मेरे सीनियर है जो भी है मेरे, मनोज जी मेरा नाम रुजान है, अगेन रिपीट कर दी, अगर उसने कुछ भी बोल दिया आपको जो भी इस तरह के स्वीटार्ट बीटार्ट वाला, डार्लिंग वाला, ऐसा वाला कुछ भी आया, आपका पेट नेम भी बोल दिया, जन्म मान लो कई बार लोग आपका पेट नेम बोलते हैं, और इफ यू डोंट वांट टू कॉल देम बाय पेट नेम तो रिस्पेक्टफुली, अगेन आप मेरी बॉडी लैंग्वेज देख रहे हो, मेरा हाथ देख रहे हो, मनोज जी मेरा नाम है रुजान, समझ गया, दिस इज व्हाट यू हैव टू डू, अगेन आई एम हेल्पिंग यू टू बिल्ड अप योर इमेज टू फॉर योर सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। नेक्स्ट मान लो आपका सर आपके सामने है, आप उनके कैबिन में गए हो और उनको वो आपको कुछ देते हैं, एग्जाम्पल अरे ये जरा जेरोक्स करवा लो ना, या अरे मेरे लिए कॉफी ला दो ना, तो आप क्या करोगे, डर जाओगे, मेरे को ऐसा बोला, क्या करोगे, समझ लो, क्योंकि यू नो ये ऐसा क्यों कोई करता है ये बता दो, ये ऐसा क्यों होता है, ये आपके साथ साइकोलॉजिकल गेम चल रही है भाई लोगों की या सीनियर्स की साइकोलॉजिकल गेम चल रही है, जैसे हम लोग कॉलेज में नहीं, अभी तो बंद है, लेकिन क्या करते थे, बुली बुली नहीं, वो क्या रैगिंग होती थी, अभी तो रैगिंग कमिटी बहुत अच्छा हुआ है, तो ये साइकोलॉजिकल वॉरफेयर चल रही है सामने वाले को दबाने के लिए, दिखाने के लिए कि मैं सीनियर हूं, मैं सुपीरियर हूं, मैं बॉस हूं, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, यू नो दीज आर ऑल द थिंग्स दे वांट टू डोमिनेट यू, और क्योंकि ये नेक्स्ट अब इसके बाद क्या आएगा इसलिए मैं बता रही हूँ कि ये अगर हम यहीं से रोकेंगे तो आगे नहीं, वी कॉल दिस निपिंग इन द बड, ये आपको डोमिनेट नहीं कर पाएंगे, जब आपने वही रिएक्शन दे दिया वो डोमिनेट नहीं कर पाएंगे, दे नो के यू मीन बिजनेस और यू आर नॉट गोइंग टू टेक दोस हैंकी पैंकी और शिट थिंग्स अराउंड, यू नो वॉट यू वॉन्ट टू डू इन लाइफ, दिस इज वॉट इज इम्पोर्टेंट, और ये चीज मैं उसकी सिखा रही हूँ, तो मान लो अगेन रिपीट करती हूँ, आपको बोला कि भाई कॉफी ला या जेरोक्स करो या कुछ भी ऐसा कुछ, तब क्या करोगे, कुछ नहीं करना अपने को इसमें, सी आपने सारे चीज में देखी हम एकदम शांति से रिएक्ट किया है, स्टाइल से रिएक्ट किया है, सामने वाले को डरा दिया है, हमने डराया, वो हमको ओवरपावर करने की कोशिश कर रहा था, आपने सारी चीजों में देखा हर एक चीज में हमने सामने वाले को डरा दिया है और अपने स्टाइल से किया है, झगड़ के नहीं, आपने देखा कहीं भी हम झगड़ा नहीं, कहीं भी हाथ पैर नहीं चलाया, हमने सिर्फ स्टाइल से किया, ये भी चीज हमें स्टाइल से करनी है, उसका बाजू में फोन होगा, फोन लेने का इंटरकॉम पे रिसेप्शनिस्ट को फोन करने का, भाई प्यून को भेज देना ने सर को जेरोक्स करनी है, या प्यून को भेज देना ने सर को कॉफी चाहिए, आपने सुना सर ने बोला, आप उनके रूम में गए कि एक कॉफी मंगवा दो या एक जेरोक्स, ये मेरे को जेरोक्स कर दो, आपने क्या किया, उसी के डेस्क का फोन उठाया, रिसेप्शन को फोन किया, भाई प्यून को बुला दो या भाई ये कर दो, आपने रिसेप्शन को बोल दिया, दिस इज इम्पोर्टेंट, दिस इज हाउ यू टू react, and this will make a lot of difference, and this is how you will be able to save yourself. Next slide please. Final one. अब ये सब यहां तक मैंने बोला ना, कोई भी हैरेसमेंट पहले वर्ड से, शब्दों से चालू होती है, अगर आप उसको नहीं रोकोगे, अगर आप इसमें से जो मैंने बताया एग्जाम्पल्स थे, जो भी आपने जब मैंने आपका कंसेप्ट क्लियर कर रही थी, अगर आपने उसमें से ऐसा नहीं किया तो सामने वाला अब फिजिकल होगा,
वो आपको टच करेगा, पहले देखो अगर इस तरह हाथ रखेगा पैर पे या खबे पे, देखा आपने, क्योंकि उसको पता है ये डरी हुई सी लड़की है, टिमिड लड़की है, मैं कहता हूँ वो करती है, होटल रूम में भी आती है या कुछ नहीं बोलती, कॉफी भी मंगाती है, मैं उसको बीच में बोलता हूँ तो बोल सुन चुप बैठ जाती है, हम लोग थर्ड पार्टी बात करते तो सर झुका के चली जाती है, टिमिड लड़की, आई कैन कंट्रोल हर, सामने वाले को पता चल गया, गारंटीड पता चल गया, लड़का लड़की किसी लड़की को भी पता चल जाएगा कि यार ये डरू डरू है, भले आप डरू हो मना नहीं करूंगी, मैं भी डरू होती हूँ, लेकिन दिखाना तो क्या बात है, वो स्लाइड नहीं थी बिल्ली शेर वाली, वो याद रखना है। अब मान लो ठीक है आप वहां यहाँ, अगर आपने वो सब कर दिया तो ये पोजीशन आएगी भी नहीं, 95% आएगी, लेकिन वो मैं बताती हूँ क्या करना है, और अगर आपने वो नहीं किया तो 100% ये पोजीशन आ रही है 100%। अब आप क्या करोगे, कोमल मैम, जरना मैम, कैन वी हैव द वीडियोस ऑन, बच्चों के वीडियोस ऑन कर सकते हैं, हम लोग करवा सकते हैं? या ऑल द पार्टिसिपेंट प्लीज, थोड़ा उनके भी एक्सप्रेशन देखिए। यस इज इट पार्टिसिपेंट प्लीज, अब आप स्लाइड बंद कर दीजिएगा, स्लाइड यू कैन क्लोज इट, दिस वाज द लास्ट स्लाइड। जेनिफर मैडम, मनीषा मैडम, एक बाकी है बट एनी अभी बंद कर दीजिएगा, लेट मी हैव अ लुक, फिर आप खोल दीजिएगा। ओके गर्ल्स, अभी तक तो मैंने आपको बता दिया, अब मान लो कि यहाँ बात पहुंच गई और किसी ने आपके ऐसे हाथ रखा या ऐसे पैर पे हाथ रखा, ऐसे ऐसे रखते ना सॉरी, तो आप लोग क्या करोगे? हेलो मैम, जी बोलिए मैम। अगेन वी विल इग्नोर, बिकॉज ये स्टेज पे वो ही पहुंचेगा जो पहले भी बोल नहीं पाया और अभी भी बोल नहीं पाएगा। दिस वाज गुड वन, आई लाइक इट, लेकिन अब इग्नोर क्या करोगे, हाथ रख दिया। इग्नोर मींस ऑब्वियसली वी विल ट्राई टू डिफेंड, मींस वी डोंट लाइक दिस टाइप ऑफ थिंग, बट अगेन डेयरिंग नहीं है तो डोंट नो। Good word you use, daring me. I like this word. Very good use, daring me. Okay. Can we have somebody else to say something, please? Come on, girls. कोई तो कुछ बोल लो यार, इतने सारे टाइम मैं आपको समझाया है, कुछ तो बोलो। मैम कॉन्फिडेंटली आई टू आई कॉन्टेक्ट करके उनको ऐसे बोल सकते हैं, यस सर डू यू वॉन्ट समथिंग फ्रॉम मी, क्या मैं ऐसे बोल सकती हूँ कि सर कुछ चाहिए आपको अर्जेंटली, लाइक दैट टोन माइट हेल्प। जस्ट टू जोक, यू सेड राइट, बट जोक, मैं बोल सकती हूँ आती क्या खंडा। आई गॉट यू मैम। एनीबडी एल्स? Come on, girls! It's girls, ma'am, that time shouting is the only option, I guess. Okay. हाँ, yes, agree. Ma'am, अगर पहला reaction अगर ऐसा होगा तो हम पहले तुरंत react करेंगे कि हम वहाँ से तुरंत ही चले जाएंगे और यही करेंगे, पहला reaction ही वो होगा कि हम उसको totally वहाँ से escape हो जाएंगे या तो avoid करेंगे, वहाँ से हम चले ही जाएंगे। Okay. अब मैं बता दूँ, I think Zarna started with the right thing. अगर ये पहले ही चार चीज नहीं किए तो ये तो होना भी नहीं होगा, और आप क्या करोगे, ऐसी डेयरिंग ही नहीं है। So, सबसे पहले वो चार चीजें ये इंपॉर्टेंट थी, लेकिन anyways, अगर चार चीज करने के बाद भी चार चीज करने के बाद भी सामने वाला डेयरिंग कर लेता है कि नहीं यार ट्राई मार दी, कई बार लोग ट्राई मारने में छोड़ देते हैं और ऐसे हाथ रख लिया या ऐसे पैर पे ऐसा ऐसा करने की आदत है, तो आप क्या करोगे, सिंपल वाली बात है, आप बोल भी सकते हो, चिल्ला भी सकते हो, सब कुछ कर सकते हो, यस उसमें डाउट नहीं, और करना, लेकिन उससे एक और चीज भी मैं आपको सिखा देती हूँ। सी आज जो बताया है, दिस इज नॉट द ओनली थिंग, बट दिस इज वन ऑफ द थिंग्स, एंड दिस इज द
ये जो चीजें हुई है वो रिसर्च के बाद मैंने नहीं बताया, इन द स्टार्टिंग ओनली मैंने मेंशन किया कि ये सब जो किया गया ऐसा नहीं कि मुझे रात को सपना आया और सुबह आके मैंने बोल दिया, नहीं, लॉट ऑफ रिसर्च, नॉट बाय मी, लॉट ऑफ पीपल हैव गॉन, मैंने लोगों को सुना है, पढ़ा है, मैंने खुद रिसर्च की है, खुद R&D की है और खुद प्रैक्टिस की है, खुद एक्सपीरियंस किया है, और उसके बाद आज के आपके सामने ये बता रही हूँ। तो सिंपल वाली बात है, मान लो उसने ऐसे हाथ रखा है नहीं, ठीक है, ये ऐसे हाथ है यानी ये उंगली यहाँ पे है, ठीक है, उसका हाथ इसे नहीं, सॉरी उसका हाथ ये है यानी उंगली यहाँ आएगी, राइट। आपको क्या करना है, सिर्फ ये आपका ये हाथ लेना है, उसकी उंगली ऐसे करके मरोड़नी है, वापिस मैं रिपीट करती हूँ, उसने ऐसा हाथ, ये उसका, ये सामने वाला का परपेटेटर का हाथ है, तो आपको ऐसा हाथ रखना है, उसकी उंगली लेकर ऐसे, क्योंकि वो उसने हाथ रखा है इसलिए उंगली तो छोड़ नहीं पाएगा वो, राइट, उसकी उंगली ऐसे पकड़ के रखा है, उसकी उंगली छोटी उंगली, आप ट्राई कर सकते हो खुद, ऐसे करना है और जोर से करना है, आपका सारा गुस्सा उस उंगली पे निकाल लेना, ट्रस्ट मी गर्ल्स, अभी घर में ट्राई करना है तो कर लेना, पता चलेगा मैं क्या मीन कर रही हूं, सामने वाला की ऐसी फटेगी, उसको ऐसी लगेगी कि वो जिंदगी में आपको टच करना भूल जाएगा। मैं रिपीट करती हूं, उसने ऐसे यहां पे हाथ रखा है या अपने उस पे थाई पे हाथ रखा है, कहीं भी हाथ रखा है, उसकी खाली छोटी उंगली मरोड़ देना और जोर से मरोड़ना, छोड़ना मत, इसलिए मैं बोल रही हूँ क्योंकि वो बहुत दुखेगा, बहुत पेन होगा, वो जिंदगी में आपको टच नहीं करेगा, और आई विश आपको ऐसा नहीं करना पड़े, बट यस यू कैन डू इट, आप ये कर सकते हो, बस मेंटली आपको आज तैयार हो जाना है, बाकी कुछ आवाज चिल्लाओगे बिल्लाओगे, हाँ चिल्ला सकते हो आप, चिल्लाना तो अच्छा ही है ताकि चार लोगों को पता चले, और बिफोर वो चिल्लाए आप चिल्ला लेना, और वो नहीं चिल्लाएगा क्योंकि उसकी इज्जत जाएगी, वो इसलिए नहीं चिल्लाएगा क्योंकि उसको सागर आवाज चिल्लाएगा तो देखेंगे क्या हो गया क्या हो गया, तो वो नहीं चिल्लाएगा, इसीलिए आपको चिल्लाना और उसकी उंगली मरोड़नी है, एंड वो आपको लाइफ में टच नहीं करेगा। अभी तक मैंने आपको ये सब चीजें इसलिए बताई, पहले मैंने मेंटल वर्बल साइकोलॉजिकल बता दी कि आप क्या कर सकते हो, और अब मैंने आपको फिजिकल एक बताई, ये अभी एक ही बताऊंगी बिकॉज बाकी तो बहुत कुछ है, लेकिन अभी वो सेशंस बाद में करेंगे हम लोग, लेकिन ये बताना जरूरी इसलिए है ताकि आपके जो सर्फ वर्क प्लेस है जहां पे आप हाउ वी कैन फील मोर सिक्योर सेफ, दीज आर स्मॉल स्मॉल थिंग्स जो आप कर सकते हो। अब मेरी एक लास्ट स्लाइड है जो दिखाना चाहती हूँ, बट वेट वेट, अभी वो स्लाइड मत चलाना, वो स्लाइड दिखाने से पहले मैं पूछना चाहती हूँ, क्योंकि आई एम श्योर यहाँ पे अभी तो नहीं लेकिन पहले लोग बहुत बस में ट्रेवल करते थे, पेंडेमिक की स्टोरी बट नॉट टू टेल, कुछ फायदे भी हुए हैं नुकसान तो हुआ है, बहुत नुकसान हुआ है, लेकिन जस्ट टू पुट इन अ वेरी लाइट मैनर कि अभी बस में भीड़ कम होती है लेकिन मुझे पता है कि पहले बस में भीड़ बहुत रहती थी, और यू नो लड़कियों को सबसे बड़ा प्रॉब्लम रहता था कि यू नो लोग यहाँ वहां टच करते थे, धक्के मारते थे, ऑल दोस थिंग्स। तो अब मुझे आपको पूछना है कि अगर आप बस में हो और कोई आपको टच करे, धक्का मारे, तो आप क्या करो? गर्ल्स, ओके, जेनिफर मैम ने बताया कौन ही मारेंगे, डन, एक्सेप्टेड। फिर मैडम नीचे से पांव से पांव जट से मार देंगे। गुड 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 गुड, वेरी गुड, थैंक यू, वेरी गुड। फिर मैम अच्छा मारो, पानी मारो, करेंगे क्या? पिंच करेंगे, पिंच करोगे, ओके, वेरी गुड। फिर और अच्छा, वो बॉबिन सेफ्टी पिन लगा देंगे। हां सेफ्टी पिन सुना है, ऐसे टिंग करके घुसाने का, वो ही चिल्लाएगा, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि हमने क्या किया। ठीक है फिर और, गुड गुड। ठीक है, अब एक स्टोरी बताती छोटी सी, और ये सच्ची स्टोरी है क्योंकि ये मेरी नहीं है, ये मुझे किसी ने बताई एक सेशन में जब कर रही थी, ये बहुत 5-1 साल पहले की मैं बात कर रही हूँ, अभी की नहीं बात कर रही। So I can feel the change, अभी कितना चेंज आया है, बट वो 5 साल पहले की बात करूं, एक सेशन में मैं बात कर रही थी, ऐसी जनरल बात थी, तभी मेरे पास स्टोरी नहीं थी। एक लड़की ने मुझे सामने से स्टोरी बताई, और अब वो मैं आपको स्टोरी बताती हूँ जो सुनने लायक है। वो लड़की बस में ट्रेवल कर रही थी, और भीड़ भाड़ी बस थी, वो खिड़की के बाजू में बैठी थी,
और बाजू में काका आके बैठे. यू नो काका, यू नो व्हाई आई यूज दिस काका, क्योंकि काका आप लोग जानते हो सबसे बड़े डेंजर काका ही होते लगते काका, लेकिन सबसे डेंजर वही होते. तो वो लड़की को धक्का मार रहे थे, तो लड़की को पता चला. अब जब धक्का मारे गए तो ऐसा गल हमें पता चल रहा है ना कि ये धक्के वाला धक्का है कि काके वाला धक्का है. तो लड़की को पता चला काके वाला धक्का चल रहा है. तो लड़की ने काका को बोला, काका थोड़ा आगा बैसो ना, गुजराती में बोला आगा बैसो. काका चिल्ला के बोले, हूँ शू करो धक्को आवे चाहिए थी. लड़की चुप गई. थोड़ी देर के बाद वापिस काका ने धक्का मारा काका वाला. लड़की के पास अब कोई चॉइस ही नहीं था, वो देख रही थी काका धक्के मार रहा था, आड़े अवले धक्के मार रहा था. अब लड़की ने क्या किया, जब बस चलती है ना, जब तो चलते वक्त थोड़ी शांत होता है, अंदर आवाज कम होती है, जब जो लोग चढ़ते उतरते आवाज ज्यादा होती है. तो जब वापिस धक्का आया तो लड़की ने चिल्लाई, काका खोड़ा में बैसी जाओ, काका खोड़ा में बैसी जाओ, यानी काका मेरी गोदी में बैठ जाओ. तुरंत लोग आजू बाजू वालों ने सुन लिया, लोगों को पता चल गया क्या हो रहा है, लोगों ने काका को टपली मारना चालू कर दिया और काका वहां से उड़ गए. समझ पड़ी? वो लड़की चिल्लाई, इंपॉर्टेंट वो है. इसीलिए आप लोगों ने ये जब किया बहुत अच्छा किया, वेरी गुड, ये एक स्टाइल है. उस टाइम पे वो लड़की ने वो स्टाइल की कि वो चिल्लाई, उसने आवाज उठाई, क्योंकि पहले तो हम हमारी बहने आवाज ही नहीं उठाती, हमारी बहने तो चुप रहती है, हाय हाय मेरा नाम बिगड़ेगा, अरे यार वो परेशान कर रहा है, तेरा क्यों नाम बिगड़ेगा, उसका बिगड़ना चाहिए. आप समझे? इसीलिए वो अब कह रहा है क्लास लाइट मैम, जेनिफर मैम, ये ऐसे ही मैंने लास्ट स्लाइड रखी थी ताकि मुझे भी याद रहे और आपको मैं एग्जांपल दे सकूं. ओके आई एम डन, यू कैन क्लोज द स्लाइड. अब गर्ल्स फ्रेंड्स, अभी तक हमने जो बात की नेक्स्ट लास्ट 45 मिनट्स तक, कंसेप्ट वॉज ओनली सिंपल, जो मैं 10 बार बोल चुकी और मैं 11वीं बार भी बोलूंगी, कि हमारी सेफ्टी हमारे हाथ में है, उसके लिए हमें कुछ ज्यादा करना नहीं है, कराटे कुंफू करना नहीं है. वर्बल और नॉन वर्बल स्किल्स है. नॉन वर्बल स्किल्स में आंख आ गई, आवाज आ गई, बॉडी लैंग्वेज आ गया, अरे सॉरी समझ, नॉन वर्बल स्किल्स में आंख आ गई, अपना पोस्टर आ गया, और क्या कहते हैं अपना क्या कहते हैं, हाँ बस वो पोस्टर आ गया, और वर्बल स्किल्स में अपनी आवाज आ गई. ठीक है, अभी हम लोग चुप नहीं बैठेंगे और हम झगड़ेंगे भी नहीं, हम सिर्फ सामने बोलेंगे, ऑथोरिटिवली हम बोलेंगे. अगर आपने सारी चीज में हम प्रेजेंस ऑफ माइंड रखेंगे, हम डरेंगे, हमको डर है, लेकिन हम डर दिखाएंगे नहीं, हम ब्रेव दिखाएंगे. हम बिल्ली है, हम जानते हैं हम बिल्ली है, लेकिन हम हमारे आपको शेर दिखाएंगे, क्योंकि आज की तारीख में वही जमाना और वही चलता है. आपने देखा है ना सोशल मीडिया पे लोग करते इतना और दिखाते इतना, एक साला बिस्किट देते बेचारे गरीब को, लेकिन फोटो 5 एंगल से पाड़ते हैं. सॉरी बट ये सत्य है. हम लोगों को गुमराह नहीं करना चाहते, लेकिन हम हमारी सेफ्टी चाहते हैं और हम हमारी सेफ्टी के लिए ये सारी चीजें करेंगे. अगर कोई हमें होटल रूम में बुलाएगा तो हम उसको हाजिर जवाब देंगे, हमें जेरोक्स या कॉफी करेंगे तो हम उसको हाजिर जवाब देंगे, हमें बीच में बोलने से रोकेगा तो हम उसको रोकेंगे कि भाई तू हमें रुकेगा क्यों, भाई तू कौन होता है, हम बोल रहे तो हमारा हक बोलना है, हम ये करेंगे. हम अगर सिर्फ इतना करेंगे, हम इससे ज्यादा कुछ नहीं करना. अगर आपने देखा तो हमने 4-5 चीजें ही बताई है, लेकिन हम अगर ये 4-5 चीजें करेंगे, ट्रस्ट मी गर्ल्स, कोई किसी की भी ताकत नहीं होगी वो टच करने भी. और अगर टच करने की नौबत आ गई, अगर आ गई जरूरी नहीं है, लेकिन अगर आ गई तो हम उसकी उंगली मरोड़ देंगे और लाइफ में वो आपको टच नहीं करेगा. अगर आपको कहीं प्रैक्टिस करनी है तो कर लो, मैं गारंटीड कहती हूँ, लेकिन जिसपे प्रैक्टिस करो उसकी उंगली संभालना टूट ना जाए. बाकी आप आराम से किसी की उंगली तोड़ सकते हो, उतना आपको उस वक्त जरूर आ जाएगा. Having said that, thank you very much. भारत भाग्य विधाता. Thank you very much, ma'am. Thank you very much for your precious time and valuable words. Your advice and tips will definitely help us in future.
Now I would like to invite Dr. Komal Dave ma'am, professor at mechanical department and convener of ICC for word of thanks. Sorry ma'am, Komal ma'am, sorry. Kisko ko questions hai? Main puchna bhul gayi. Yes ma'am, I have a question. Sorry yeah, Komal ma'am. No problem ma'am. Question answer is most in this. Yes, I want to ask a question. Please freely ask the questions. All the girls students, it is important for you. Yeah, may I ask a question? This is Dr. Anjali. Excuse me, may I ask a question? Yes. Anjali madam, sure, you can ask. Please ask. Ma'am, what I want to ask is, physical safety is one part. I have a career of almost 15 years at this stage, and I have gone a lot of things which are not physical but then mental. I mean, especially if I talk I do not want to go by gender or so, but generally it happened with me that the male colleagues or the male seniors, they are very loud when they want to subside us. They are very loud, and at their extent I have not been taught to be loud with anyone, but at times I have felt that I am right, I am all right, I have all the proofs and everything, but in spite of that I have been suppressed just because a male counterpart is talking in a so much high volume, so much what should I say, he started shouting, and he proved to be right. While I am the right, I have done all the R&D, I have done all the work, but he, being a male and having a loud voice, he is so on, so up, कि हम तो कहीं कहां सबसाइड हो जाते हैं और हमारी तो आवाज को एकदम से दबा दिया जाता है. And he is proved to be right all the time. And many a times I have felt this thing. So what is the way to control this thing? Ma'am, Anjali ma'am, Dr. Anjali, you said something 100% in terms of कि ये सब लोग महसूस कर रहे होंगे, सिर्फ मैं नहीं, आप बाकी के सब लोग महसूस कर रहे होंगे. अब हुआ ये है, let me go a little back, आज तक ये ऐसा होता ही आ रहा है, और इसलिए लड़के जैसे एग्जाम्पल मैंने दिया कि हुआ ये कि लोगों का कॉन्फिडेंस बढ़ता गया. लड़कों को पता है कि हम चिल्ला के बोलेंगे तो लड़की दब जाएगी, हम वो बीच में बोलेंगे तो लड़की दब जाएगी, ये सब जो सारे मैंने पैतरे बताए, लड़की दब जाएगी, क्योंकि अब तक हमने ऐसा किया ही है ना मैम, हम दबी तो गए हैं. Exactly. अब सी, देर आए दुरुस्त आए, आई बी ऑलवेज इन टच. जैसे अभी तो मैं नहीं कर रही, लेकिन जब डोमेस्टिक वायलेंस करती हूँ, मैं डोमेस्टिक वायलेंस का जब बातें करती हूँ, मैं सबसे पहले बोलती हूँ कि ये डोमेस्टिक वायलेंस में इज नॉट मेंट फॉर पीपल हु हैव मैरिड फॉर पास्ट 5 years. डोमेस्टिक वायलेंस में न्यू के लिए स्टॉप कर सकती हूँ, 5 साल बाद वालों के लिए, क्योंकि वो आदत पड़ गई, हस्बैंड को आदत पड़ गई, मैं आपको बदल नहीं सकती. ठीक है. अब इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैं आपको बता दूं कि मैं आपके डायरेक्ट क्वेश्चन का आंसर इसलिए नहीं कर पाऊंगी क्योंकि ये आदत पड़ गई उन लोगों को, लेकिन और आपका इमेज बन गया है. अब आपका इमेज चेंज करना जरूरी है. जैसे कि अगर मान लो मेरा एक इमेज बन जाता है कि रुझान चमक छल्लो है, ठीक है, तो मैं कुछ भी करूंगी मेरा वो इमेज मेरे से अप्रिशिएट करेगा, और लोग मुझे चमक छल्लो है तो मुझसे टाइम पास करने की कोशिश करेंगे. मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ आपसे. या अगर पता चले कि रुझान डरपोक है, रुझान डर जाती है, रुझान के साथ ऐसा करेंगे तो ये हो जाएगी, चिल्ला के बोलिए तो रुझान डर जाएगी, तो वो मेरे से ऐसा करेंगे. अब इसलिए मैंने अभी आप कब से बहनों को ये समझाने की कोशिश करूँ कि अब आपका इमेज बनाना जरूरी है, क्योंकि जब तक आपका, जैसे कि मेरा इमेज रफ एंड टफ है, मैंने पहले से ऐसा, पता नहीं भगवान ने बना के दिया था और मेरे डैडी ने मुझे बचपन से ऐसा बड़ा किया था रफ एंड टफ, इसलिए मेरा इमेज रफ एंड टफ बना. मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ पहले से ही. मैं कॉलेज में, मुझे ये सब रफ एंड टफ पता ही नहीं था, मैं तो बचपन से ऐसी ही थी, थैंक्स टू माय पेरेंट्स, थैंक्स टू माय अपब्रिंगिंग, फैक्ट्री जाते थे, ब्लू कॉलर के साथ काम किया था, ऐसा आ गया था. लेकिन एग्जांपल देते, मैं अपने कॉलेज में जब ऐसा टॉम्बॉय वाला मेरा पहले सी में, तो टॉम्बॉय वाला इमेज कोई गलत नहीं है, लोगों को लगा चमक छल्लो अच्छा इमेज, जब पता चला कि भाई चमक छल्लो से कुछ नहीं होता. कमिंग बैक टू द पॉइंट व्हाट आई वांट टू टेल यू, एग्जांपल देना चाहती हूं, सुनने वाला एग्जांपल है, मेरे साथ प्रैक्टिकल हुआ. मैं पहले पहले जब 18 बचपन में घर से कॉलेज में रिक्शा में जाती थी, क्योंकि तब 18 साल की नहीं हुई थी तो व्हीकल नहीं था मेरे पास. तो मैं क्या करती थी, मेरे घर से, मैं जेवियर्स कॉलेज में पढ़ती थी, तो घर से तब 5 या 7 रुपया 10 रुपया होगा मिनिमम फेयर, याद नहीं है क्या था,
तो मैं थोड़ा ज्यादा चलू तो मेरे 2 रुपए बच जाते थे, मिनिमम फेयर ही लगता था वरना 2 रुपए ज्यादा लगते थे। तो मुझे पता था मैं थोड़ा गली तक चल देती और वहां से रिक्शा ले लेती। तो हुआ ये कि एक दिन मेरे को रिक्शा वाले ने ज्यादा पैसे मांगे, 2 रुपए ज्यादा है, 3 रुपए ज्यादा मांगे। जो भी, मैंने कहा मीटर बताओ, उसने मीटर नहीं बताया, नहीं चलता है कि वो भी याद नहीं क्या था एग्जैक्टली मैंने क्या किया, वो इम्पोर्टेंट है। अब मुझे भी नहीं पता मुझे क्या हुआ, तब तो मुझे किसी ने सिखाया नहीं था, लेकिन मुझे नहीं पता। लेकिन मैंने, क्योंकि मैंने नहीं पता, मैं अपने फादर की फैक्ट्री जाती थी तो मैं ब्लू कॉलर के साथ काम करती थी। जब आप ब्लू कॉलर के साथ काम करते हो आपको 3 लेटर वर्ड्स बहुत अच्छी तरह आ जाते हैं। आज मैं खुश हूँ कि मुझे सारे 3 लेटर वर्ड यानी गाली गलौची शॉर्ट ऑफ लॉन्ग, ठीक है, और वो भी कोई माँ बहन वाली नहीं, घोड़ा गधे तक की। सॉरी बट मैं आपको ऐसा सिखाने नहीं चाहती, लेकिन घोड़े गधे तक की आती थी। तो मैंने एक दो घोड़े गधे वाली गाली वो रिक्शा वाले को बोल दिया आवाज चिल्ला के, हमेशा दिखते होते कैसे ये वो, ऐसा कुछ मैंने बोल दिया, ठीक है। ट्रस्ट मी, वो रिक्शा वाला डर गया, वो मुझसे पैसे लिए बिना चला गया। हुआ ये कि आसपास के 2-3 फ्रेंड्स बोलो नहीं बोलो, लेकिन जो कॉलेज में आसपास लोग होते ना, बच्चे स्कूल स्टूडेंट्स हो, उन्होंने भी सुन लिया क्योंकि मैंने आवाज रेस की। और उस दिन पूरे कॉलेज में ये फैल गई, रुजान ने गाली दी रिक्शा वाले को और भगा दिया। रुजान ने रिक्शा, मुझे भी नहीं पता मैंने कैसे किया, हो गया गलती से हो गया, भगवान मेरे पर गधा पहलवान, मैं खुद को हमेशा कहती हूँ। इसलिए एग्जाम्पल मैंने आपको क्यों दिया, ये एक एग्जाम्पल देना जरूरी था क्योंकि पूरे कॉलेज में वो आ गया कि रुजान रफ एंड टफ है, रुजान स्ट्रॉन्ग है, रुजान गाली गलौची करती है, और रिक्शा वाले को भगा दिया। क्योंकि उस वक्त तो ऐसा ही था ना कि भाई रिक्शा वाले हर लड़की के साथ मुंह लगता ही था और बेचारी लड़कियां दे देती होगी, जो भी अभी भी होता है वो अभी अलग स्टोरी है। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू अंजलि मैडम, कि ये एक इमेज मेरी बन गई। कब से क्यों आप लोगों को बता रही हूँ ये सब पॉइंट्स, कि आपकी इमेज बनाना जरूरी रहेगा वरना सामने वाला आपको दबा देगा। यानी ये तो मेरे न्यू जनरेशन के लिए, अब मैं अंजलि मैम आपके जनरेशन के लिए मैं बता दूं क्या जरूरी है। ऐसा नहीं है, नो होप इज लॉस्ट एट ऑल। अगर आपके प्रोफेसर बहुत चिल्ला के बात करे, मैं भी सीखी हूँ, कई बार मैं भी चिल्लाती हूँ, आपने अगर कहीं सुना हो मुझे तो मुझे भी जब मैं जानती हूँ कि सामने वाले पे मैं हावी बन सकती हूँ तो मैं चिल्लाती हूँ, और जब वो चुप बैठता है मैं डबल चिल्लाती हूँ क्योंकि मुझे पता है मैं हावी बन गई। लेकिन जब कोई मुझ पे हावी बनता, अब मैं आपको मेरा सिखा दूं, अगर कोई मुझ पे हावी बनता है तो मैं उसको शांति से, अब सुन लेना मैं बहुत, ये सबके लिए है क्योंकि मुझे पता है आप लोग ये फेस कर रहे होंगे और मैंने ये प्रैक्टिकल फेस कर चुका, क्योंकि सबको आता है ना हावी बनना, सबको आता है। मुझे चिल्लाना आता है तो आपको भी आता है और आपको भी आता है, जरूरी नहीं है कि सिर्फ आवाज स्ट्रांग होनी चाहिए। तो आपको क्या करना है, अगर सामने वाला चिल्ला रहा है, आपको दगवा रहा है, तो आपको चुप बैठ जाना है, उसको घूर के देखना है। रिपीट करती हूँ, ट्राई कर लेना, चुप बैठना है उसको घर, अब फिर मैं बता दू क्या करना है। सेकंड, सबसे पहला बात, चुप बैठ के उसको घूर को देखना, घूर के देखना, वो धीरे धीरे अपनी आवाज कम करेगा, धीरे धीरे चुप बैठेगा, उसका बोलना बंद हो जाएगा, अब उसके पास कोई पॉइंट्स ही नहीं होंगे बोलने, ठीक है। अब आप क्या करोगे, हो गया उसने बोल दिया, अब आप बोलोगे, बोल दिया भाई, अब मैं बोलूंगी, बीच में मत बोलना। आपने मेरी उंगली देखी, आपने मेरा हाथ देखा, आपने देखा मैं तू तापे आ गई थी, यानी बोलने से नहीं, मैंने बोल दिया भाई वर्ड यूज किया, मुंह से तू तापे नहीं आई हूं, लेकिन मेरे एक्शन तू तापे आ गए। मैं इसलिए ये वर्ड यूज कर रही हूँ तू ता, क्योंकि सामने वाले को उसकी, सॉरी बट बच्चे बैठे, लेकिन उसकी औकात बताना जरूरी है, बच्चे नहीं है, बच्चे भी बड़े हो गए, उनको भी समझना जरूरी है कि जरूरी है कि भाई, यानी आप मेरा स्टर्न फेस देखो, आप मेरा बॉडी लैंग्वेज देखो, मैं चुप बैठी, उसकी आंखों से आके गुराई, सामने वाला को अब पता चल गया कि आई मीन बिजनेस, वरना मान लो कि वो चिल्ला रहा था, मैं क्या फर्क पड़ता, उसको तमाशा हो जाता, आपका भी, उसका दोनों का तमाशा हो गया। अभी आपने उसका तमाशा देखा मैडम अंजलि जी, आपने उसका तमाशा देखा, आपको पता चला। अब अब रुकिए, आपने उससे नेक्स्ट पॉइंट, अब आपने उससे तू तापे आके, भाई अब मैं बोलूंगी, और आपको लंबा नहीं बोलना है, ट्रस्ट मी, उसकी आंख से आंख मिला के लंबा मत बोलना, वरना वो भी तमाशा लेगा आपके बैठ के। आपको सिर्फ 3 टू द पॉइंट बात करनी है, सिर्फ 3 या 2, और बोलना मैं बार बार नहीं बोलूंगी, मुझे आदत नहीं है, और ये तब बोलना कि चिल्लाना तो मुझे भी आता है सर, लेकिन हम उस खानदान से नहीं है जहां चिल्लाएंगे। आपको ऐसी बात करनी है मैडम बस, और 2 या 3 बात करनी है, लंबी नहीं करनी है, और बस बोलना है बहुत हो गया,
खत्म हो गई, अगर आप उस रूम से चले जा सकते हो तो आप चले जाना. आप यू हैड योर लास्ट वर्ड. आई वॉन्ट यू टू हैव योर लास्ट वर्ड एंड वॉक आउट विद ग्रेस एंड डिग्निटी. इतना करना जरूरी है मैडम, हाथ दो, ऐसा नहीं एक टाइम में चेंज हो जाने वाला है, नहीं होने वाला है. बट यू विल वॉक आउट विद ग्रेस एंड डिग्निटी विद हेड हेल्ड हाई. ये करना जरूरी है. ट्राई इट आउट, इट वर्क्स. यस मैडम, आई जनरली डू द सेम थिंग. I can never shout with anyone. So that way, this is the best thing, that keep quiet and ask them. But then I generally say this, ki, okay, that's your turn. ऐसे चुपचाप से निकाल आने का उसको, कि ठीक है मैं नहीं आ सकती इस लेवल पे. That's it. मैडम आप शायद पूरा नहीं सुना, but anyways, जो एक आपने वो बताया ना कि मेरे लिए जेरोक्स लेके आओ, दिस आल्सो हैज बीन डन विद मी. मतलब लिटरली इंटेंशनली इट वाज आस्क्ड टू मी कि आप जाइए ये प्रिंट लेकर आइए. एंड द सेम थिंग आई डिड, आई कॉल्ड बाय माय फोन टू द लैब असिस्टेंट एंड आस्क्ड द लैब असिस्टेंट टू मेक द प्रिंट दैट दैट पर्सन इज आस्किंग फॉर प्रिंट, प्लीज ब्रिंग. सो आई डिड द सेम थिंग, बट इंटेंशनली इट वॉज डन विद मी इन अ मीटिंग. इतने सारे लोग बैठे थे एंड स्पेशली टारगेट करके कि आप जाओ और प्रिंट लेकर आओ. एंड आई कॉल्ड द लैब असिस्टेंट एंड आस्क्ड हिम कि ब्रिंग द प्रिंट. सो इट हैपेंस, द आई मीन दे कैन नॉट सी यू इन फ्रंट ऑफ देम. सो मेनी अ टाइम्स इट हैपेंस. सो इट इज ऑल अबाउट द मेंटल सेफ्टी ऑफ अ ह्यूमन यार. व्हाई कांट यू सी अ फीमेल काउंटर पार्ट स्टैंडिंग विद यू? I mean, it's about not any physical thing, but then mentally we have been, we are in the need of safety. Thank you, madam. It was really very nice. Thank you so much. Ma'am, but like, the only thing, doctor, I'd like to tell you, that you are doing what you are doing, और भी अगर कई बार यू नो इफ यू डू द सेम थिंग यू गेट द रिजल्ट, सेम रिजल्ट्स. मुझे ऐसा सिखाएगी, इफ यू डू द सेम थिंग यू गेट द सेम रिजल्ट्स. सो यू हैव टू डू समथिंग डिफरेंट, समथिंग रेडिकल, एंड दैट विल आल्सो गिव यू अ डिफरेंट एंड अ गुड रिजल्ट. क्योंकि दैट कैन, नथिंग कैन बी बेटर देन दिस. सो एट लीस्ट डिफरेंट थिंग कैन हेल्प यू टू गेट अ बेटर रिजल्ट. यस मैम, यस, थैंक यू सो मच. एनी मोर क्वेश्चंस फ्रॉम ऑडियंस? We are done. Ma'am, any more thing from your side? We are okay. Good afternoon, all of you. On behalf of LD College of Engineering, Internal Complaint Committee, and WTC Cell, I, Dr. Komal Dave, Professor, Mechanical Engineering Department, thanks our chief guest, Ms. Ruzan Khampata, as she has spared her valuable time from her tight schedule and gave wonderful speech on women's safety at workplace. Really, it's very helpful tips and suggestions for all working women. Ruzan ma'am has said how a woman have to be alert and take action at each stage of life, right? Ma'am has explored number of things like self-confidence, there is no hero will come. Up to now, we have under all the girls from the childhood, the first father is there, then brother is there, and then husband is there, and you are under protection's cover. And when you are go outside and you find something awkward other than the family members, then you really upset. So try to, from your beginning, from schooling, every time the hero is not there in the form of father, brother, husband, or boyfriends. You develop your self-confidence and how to pretend yourself to other society, from the other societies. Madam has also covered mentals and muscles, memory powers, how to develop the self, soft power communications. So, ma'am, it's a very good sessions with you, and we are really missing our physical and the get together at the college, our LD college, as in last years, last years, we have met at Aryabhatta Hall. So, actually, it is due to pandemic, but we are very thankful to you. You give your valuable time for all these tips and
Now I want to talk to our all the faculty members. Touch wood, we all of us are in the safe conditions. We are government employee. We are at LD College. We are at Gujarat. It is safe, but it is not necessary. Our all the students is going outside. It is not get the job in. They have to work in the corporate, and all these things madam has suggested is definitely in the corporate house. It's comparatively high. So it is our duty to how to transfer all these things that madam has suggested to our students, girl students especially, as and even the boys, they can convey to their sisters and all this. Thank you, ma'am. And I again thank Ruzan madam. Thanks. As you gave the guidance and support as external members of ICC from long back, and whenever we need, you are ready for that. So thank you, ma'am. I thank our. बोलिए मैम. अरे मैं आप सभी याद आया. I forgot के मेरे को कुछ ICC के बारे में बात करनी थी और complaints sexual harassment law के बारे में बात करनी थी. I forgot that. No, ICC is not there. It is safe at workplace. Posh के बारे में prevention of sexual harassment की कुछ laws के बारे में बात नहीं करनी थी ना. Okay, no. I thanks our principal madam, respected principal madam, for her kind permission for this event. Always she takes keen interest for any kind of activities for women's safety, hygiene, women empowerment and skill development of women. All the ICC and WDC members thanks our ma'am for continuous guidance and suggestions for any work. And we are lucky we have the lady principals. So it is, you can freely work, and you can even not in the gents, but it is our ma'am can sometimes Ruzan madam says sometimes some may be happen, then you can aware of that. I thank Dr. R.N. Desai, head of the rubber department, Dr. Jennifer Parekh from electrical department, Professor Manisha Patel from IC department for their all efforts and kind support to make this event successful. Without their help, this event is not possible. I thanks to all ICC and WDC member for their likelihood for throughout the years. Whenever we want any help, they are ready to for that. Last but not least, I thanks to all the participants that are from the LD College and from outside for virtual presence to make their event successful. And now I request all these participants, if possible, you can open your camera so we can take one group virtual photographs with Ruzan ma'am. Good idea. Shukla ma'am, if it possible, take one virtual photograph with all these participants. Screen bada kar do, screen bada. I mean, wo gallery kuch badi hoti hai na, so I don't know, I'm not much into this. मैम आपका भी शुक्ला मैडम आपका भी कर लो स्क्रीन ओपन. मैडम हूं पहली साइट पर छु. ओके नो प्रॉब्लम. थैंक यू ऑल. फोटो सेशन डन. हो गया सबके आ गए फोटोज. ग्रुप फोटोज इज अ गुड थिंग. वी कैन शेयर. Thank you all. Thank you, ma'am. You girls, bye-bye. Thank you. Wish you all the best. See you. Thank you, ma'am. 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 माइक ऑन करो.
Jennifer ma'am. I think now we both are there. ફિઝિકલી આપણે બધા ભેગા થયા તો ખરેખર મજા આવે છે. પાર્ટિસિપન્ટ થોડા આપણે ડિપાર્ટ મિસ કરે છે, પણ અમે સમહાઉ વોટ વી ડુ. ઓકે સર, ચલો બાય બાય.